रिसेंट वीडियो में हमने अरेबियन सी, बे ऑफ बंगाल एंड फिर हमने मेडिटेरेनियन सी, अगर आप देखें ये मेडिटेरेनियन सी, फिर अटलांटिक ओशन, ये पूरा का पूरा जो ओशन है आपका, ये पूरा अटलांटिक ओशन, इसके जितने भी स्टेट्स थे सब हमने कवर कर लिए हैं। अब बारी आ रही है किसकी, ये आपका बड़ा सा जो पैसिफिक ओशन दिख रहा है, ये जो कह सकते हैं जीरो सा दिख रहा होगा या ओ शेप का दिख रहा होगा, बहुत बड़ा ओशियन है। ठीक है, तो इसको पहले समझते ये है कहाँ पे। तो अगर आप देखेंगे ये इंडिया का मैप, इंडिया के मैप के ईस्ट साइड, कौन से साइड, ईस्ट साइड, मतलब आप कौन से साइड जाएंगे, आप जाएंगे ये इंडोनेशिया से होते हुए मलक्का स्ट्रेट पकड़ के, ये साउथ चाइना सी, और ये रहा आपका जापान, ये जापान है। और जापान के ईस्ट साइड आपको क्या दिख रहा है, पूरा पैसिफिक ओशन दिख रहा है। तो ईस्ट साइड चलते हैं हम लोग। ईस्ट साइड हमें जो है ये एक बहुत बड़ा सा ओशन दिखता है। ओशन का नाम क्या है, पैसिफिक ओशन, हिंदी में कहे तो प्रशांत महासागर। अगर सबसे पहले स्ट्रेट की अगर हम बात करें तो हम यहाँ पे चलेंगे, कहाँ पे, आप ये देख सकते हैं यूएस है, ठीक है, और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये रसिया है। इनडायरेक्टली अगर मैं कहूँ तो ये जो है आपका बड़ा सा जो ये लैंड मास दिख रहा है, ये एक्चुअली में क्या है, नॉर्थ अमेरिका है। और यहाँ पे आप जो ये लैंड मास देख रहे हैं जहाँ पे इंडिया भी है, तो ये आपको दिख रहा होगा ये एशिया है। तो एशिया और नॉर्थ अमेरिका को, इतने बड़े दो कॉन्टिनेंट्स जो है, इनको अलग करने के लिए एक स्ट्रेट है, ये आप देख सकते हैं, ये है आपका बेरिंग स्ट्रेट, जो कि ये अलास्का यूएसए का पार्ट है, और ये आपका रसिया, ये तो एशिया का पार्ट है। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये स्ट्रेट का नाम क्या है, ये स्ट्रेट का नाम है बेरिंग स्ट्रेट। क्या नाम है, बेरिंग स्ट्रेट। जूम करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्ट्रेट है आपका बेरिंग स्ट्रेट। ये किसे जोड़ता है, तो ये आप देख सकते हैं ये जोड़ रहा है, ऊपर एक सी है, सी का नाम दिख रहा होगा आपको, चुक्सी सी। ये चुक्सी सी कहाँ पे है, तो ये आर्कटिक में आएगा, किसमें, आर्कटिक ओशन में आएगा। तो देखो ये आपको ऊपर दिख रहा होगा, ये जो ओशन दिख रहा है ये आर्कटिक ओशन है, और नीचे जो ओशन दिख रहा है वो आपका पैसिफिक ओशन है। बट पैसिफिक ओशन के ऊपर आपको यहाँ पे दिखता है बेरिंग सी, तो बेरिंग सी के नाम से ही रख दिया है कि नाम इसका बेरिंग स्ट्रेट। तो बेरिंग स्ट्रेट अगर पूछे आपसे तो बेरिंग स्ट्रेट किसे जोड़ता है, तो बेरिंग स्ट्रेट यहाँ पे चुक्ची सी को और बेरिंग सी को जोड़ता है। और ओशियंस कौन से जोड़ता है, तो ये आपका आर्कटिक ओशन, या आर्कटिक ओशन हो गया, और ये आपका पैसिफिक ओशन हो गया। ठीक है, तो बेरिंग सी आप समझ जाएंगे ये है, और चुपची सी ये है, और ये पैसिफिक ओशन है, ये आर्कटिक ओशन है, ये आपका बेरिंग स्ट्रेट, ये आपका एशिया है, और ये आपका नॉर्थ अमेरिका है। ठीक है, तो ये आपको याद रहना चाहिए, पैसिफिक ओशन का सबसे इम्पोर्टेंट ये स्ट्रेट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं हम लोग एक और स्ट्रेट के बारे में जो कि बहुत न्यूज़ में रहता है, वो है आपका ताइवान स्ट्रेट। ये आपका ताइवान स्ट्रेट है, इंडिया के बगल में आप देख सकते हैं ये चाइना नाम का देश है। ठीक है, ये रहा आपका चाइना, और चाइना के बाद यहाँ पे दिखेगा आपको ताइवान, छोटा सा कंट्री है। देखो ये आपका ताइवान, ताइवान और चाइना के बीच में जो स्ट्रेट आता है उसका नाम है ताइवान स्ट्रेट। ठीक है, ये है आपका ताइवान स्ट्रेट, याद रहना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं, थोड़ा जापान साइड एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो जापान साइड एक्सप्लोर करेंगे तो यहाँ पे एक स्ट्रेट दिखा है, स्ट्रेट ऑफ टर्टरी। ये आपका स्ट्रेट ऑफ टर्टरी, ऊपर आपको दिखेगा सी ऑफ ओकोस्तक। ठीक है, तो ये जो थोड़ा सा जूम आउट करे तो देखो पता चलता है कि ये जो रसिया है, ये आपका रसिया है, उसी का ये पार्ट है, उसी का आइलैंड, ये सखालिन आइलैंड। ठीक है, और इस आइलैंड के लिए जो है जापान भी झगड़ता रहता है। ठीक है, बाद में देखेंगे। तो ये जो ये आपका सी ऑफ ओकोस्तक है ये, और आपका सी ऑफ जापान है, उसको क्या करता है, ये स्ट्रेट ऑफ टर्टरी एक तरीके से कह सकते हैं जोड़ता है। ठीक है, तो ये हो गया। अब आगे बात करते हैं, यहाँ पे एक गल्फ ऑफ टर्टरी भी है, तो आप समझ सकते हैं कि ये एक और इम्पॉर्टेंट फीचर है यहाँ पे। नेक्स्ट सोया स्ट्रेट आता है, ये आपका कौन सा स्ट्रेट है, सोया स्ट्रेट। अब ये सोया स्ट्रेट देखोगे तो ये जो सोया स्ट्रेट है ये आपका होकाइडो, ये जो जापान आप पूरा देख सकते हैं, पहले जापान तो पूरा देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा जापान के आइलैंड्स है। ठीक है, तो ये जापान का ये वाला जो आइलैंड है, कौन सा, ये वाला, मैं यहाँ पे स्पॉटलाइट करता हूँ, ये वाला,
ये वाला आइलैंड जो है इसका नाम क्या है, होकाइडो। क्या नाम है इसका, होकाइडो। और ये जो है जापान का नॉर्दर्न मोस्ट आइलैंड है। तो होकाइडो को ये क्या करता है, किससे अलग करता है, ये आपका ये होकाइडो जो है ये रसिया से अलग करता है। और यहाँ पे देखेंगे स्ट्रेट, ये जो सोया स्ट्रेट है ये किसको जोड़ता है, तो सी ऑफ ओकोस्तक यहाँ पे है और सी ऑफ जापान यहाँ पे है, इन दोनों को ये जोड़ता है। ठीक है, सोया स्ट्रेट आपको याद रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, होकाइडो आइलैंड को ही पकड़ के रखते हैं। ये आपका होकाइडो आइलैंड है और ये आपका मेनलैंड जापान है। ठीक है, तो होकाइडो आइलैंड और जापान को अलग करने वाला जो स्ट्रेट है वो आपका स्ट्रेट का नाम है, ये रहा सुगारू स्ट्रेट। ठीक है, ये जो स्ट्रेट है इसका नाम क्या है, सुगारू स्ट्रेट, जो कि होकाइडो को और स्पेसिफिकली कह सकते हैं कि जापान को अलग करता है। तो जोड़ता किसे है भाई, तो ये जोड़ता है आपका सी ऑफ जापान। ये जो आप जापान का सी देख रहे हैं, सी ऑफ जापान को आपके पैसिफिक ओशन से जोड़ता है। इधर कौन सा ओशन है, पैसिफिक है। आप देख सकते हैं इस साइड जो है पैसिफिक ओशन आ जाता है। ठीक है, ये आपका पैसिफिक ओशन, तो ये रहा आपका पैसिफिक ओशन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जापान की तरफ और आगे बढ़े तो यहाँ पे आपको ये नॉर्थ कोरिया दिखेगा और यहाँ पे साउथ कोरिया। ठीक है, ये आपका साउथ कोरिया। तो यहाँ पे एक और स्टेट है जो कि जापान, ये आपका जापान और ये कोरिया, इन दोनों के बीच में ये स्टेट आता है। इसका नाम क्या है, सुसीमा स्टेट। क्या नाम है इसका, सुसीमा स्टेट नाम है। सुसीमा स्टेट क्यों नाम रखा है, बिकॉज ये जो आइलैंड है इसका नाम भी सुसीमा ही है। तो आप समझ सकते हैं ये सुसीमा स्टेट जो है ये साउथ कोरिया और जापान के बीच में कह सकते हैं सेपरेशन लाता है। और ये जोड़ता किसे है, तो ये जो है ईस्ट चाइना सी और सी ऑफ जापान को जोड़ रहा है। ठीक है, ईस्ट चाइना सी और सी ऑफ जापान को ये जोड़ने वाला स्ट्रेट है, इसका नाम क्या है, सुसीमा स्ट्रेट। तो ये हो गया आपका सुसीमा स्ट्रेट। अब हम लोग थोड़ा सा इंडोनेशिया साइड चलते हैं। ठीक है, यहाँ पे अगर हम चलो पहले ऑस्ट्रेलिया कवर कर लेते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया और ये पापुआ न्यू गिना, ये देख रहे हो आप, ऑस्ट्रेलिया ये बड़ा सा कॉन्टिनेंट है और ये छोटा सा आपका एक देश है पापुआ न्यू गिना। इसके बीच में आप देखेंगे एक जल संधि है, ये आपका टोरेस स्ट्रेट है। क्या नाम है इसका, टोरेस स्ट्रेट। ठीक है, इसका नाम आएगा आपका टोरेस स्ट्रेट। ठीक है, तो ये टोरेस स्ट्रेट आपको याद रखना है। टोरेस स्ट्रेट क्या कर रहा है, आपका ऑस्ट्रेलिया और पापुआ न्यू गिना को अलग करता है। और ये जो आपका जो पेनिनसुला है, ये वाला पेनिनसुला मतलब तीनों साइड से पानी से जो जुड़ा हो, इसे बोलेंगे केप यॉर्क। ये क्या नाम है इसका, केप यॉर्क। ठीक है, ये केप यॉर्क पेनिनसुला है। ठीक है, केप यॉर्क पेनिनसुला किसका है, ये ऑस्ट्रेलिया का। और ये किसे जोड़ रहा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अराफुरा सी है और यहाँ पे कोरल सी दिखेगा आपको। ठीक है, तो अराफुरा सी और कोरल सी, इन दोनों को क्या जोड़ रहा है, ये आपका टोरस स्ट्रेट जोड़ रहा है, ये आपका टोरस स्ट्रेट। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, नीचे चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया के नीचे, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आपने देख लिया टोरस स्ट्रेट है, नीचे भी एक स्ट्रेट है, उस स्ट्रेट का नाम क्या है, बास स्ट्रेट। देखो ये है आपका बास स्ट्रेट। ठीक है, जूम करते हैं, ये आपका बास स्ट्रेट है। ये बास स्ट्रेट क्या कर रहा है, तो ऑस्ट्रेलिया जो है, ऑस्ट्रेलिया उसको तस्मानिया देश से अलग कर रहा है। ठीक है, तो ये हो गया आपका बास स्ट्रेट। और ये स्पेसिफिकली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे नीचे कर क्या रहा है, जोड़ किसको रहा है, तो ये तस्मान सी को किससे जोड़ रहा है, ग्रेट ऑस्ट्रेलियन बाइट से जोड़ रहा है। ठीक है, तो ये हो गया आपका दो स्टेट। न्यूजीलैंड की तरफ बढ़ते हैं। न्यूजीलैंड मेजोरिटी देखा जाए तो 3 आइलैंड से बना है, 2 बड़े आइलैंड है। ये बड़े आइलैंड है नॉर्थ और साउथ, और एक छोटा सा आइलैंड इधर भी है। ठीक है, ये स्मॉल आइलैंड है। तो अब ये 2 बड़े आइलैंड्स के बीच में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे एक स्ट्रेट है, इस स्ट्रेट का नाम क्या है, इस स्ट्रेट का नाम है आपका कुक आइलैंड। क्या नाम है इसका, कुक आइलैंड, सॉरी कुक स्ट्रेट, इसका नाम क्या है, कुक स्ट्रेट। तो न्यूजीलैंड, 2 न्यूजीलैंड के आइलैंड्स के बीच में आने वाला स्ट्रेट, उसका नाम क्या है, कुक स्ट्रेट। ठीक है, तो ये न्यूजीलैंड का भी हमने कवर कर लिया। अब हम थोड़ा सा बढ़ते हैं कहाँ पे, ये इंडोनेशिया साइड। तो यहाँ पे अब थोड़ा सा आपकी नज़र जानी चाहिए। तो यहाँ सबसे पहला आपको दिखेगा ये कौन सा स्ट्रेट, आप देखेंगे ये इस स्ट्रेट पे नज़र रखिएगा जहाँ पे जावा सी और सेलेबस सी दोनों क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं। ठीक है, तो इस स्ट्रेट का नाम क्या है, मकासार स्ट्रेट। ये देखो अगर ध्यान से, तो इस स्ट्रेट का नाम क्या है, मकासार स्ट्रेट। ये किसके बीच में है,
तो ये जो है आपका स्पेसिफिकली अगर कहे बोर्नियो और सुलावेसी आइलैंड के बीच में है। ठीक है, ये जो है इधर सुलावेसी आइलैंड है और ये जो है आपका बोर्नियो है। तो ये दो देश के बीच में आपको ये दिखता है। कौन सा आइलैंड, मतलब ये स्पेसिफिकली कौन सा स्टेट, मकासात स्टेट। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं करीमाता स्टेट। या अगर आप देखेंगे ये रहा करीमाता स्टेट। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, ये रहा जावा सी और ऊपर कौन सा सी था भाई, साउथ चाइना सी। तो ये दोनों जुड़ रहे हैं किसके माध्यम से, आपका करीमाता स्ट्रेट के माध्यम से। ठीक है, तो करीमाता स्ट्रेट मेजॉरिटी कहाँ दिखेगा, तो ये सुमात्रा आइलैंड है और ये जो आइलैंड दिख रहा है यहाँ पे ये जो है बोर्नियो है। ठीक है, पूरा का पूरा बोर्नियो है। तो बोर्नियो और सुमात्रा ये दोनों को ये करीमाता स्ट्रेट अलग करता है और किससे जोड़ता है, ये आपका साउथ चाइना सी को जावा सी से जोड़ता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। ये आपका दूसरा स्टेट है सुंडा स्टेट। ये आप देखोगे सुंडा स्टेट तो ये आपको कहाँ दिखेगा, ये आपको इंडोनेशिया में ही मिलेगा। ठीक है, तो ये इंडोनेशिया है, हम इसकी बात कर रहे हैं, किसकी, इसकी। ठीक है, तो ये एक सुंडा स्टेट है और ये सुंडा स्टेट मेजॉरिटी आपको कहाँ दिख रहा है, ये जावा, ये जो आइलैंड है अभी हमने देखा, ये जो आइलैंड है ये सुमात्रा है और ये वाला जो आइलैंड है ये है आपका जावा। ठीक है, तो जावा और सुंडा मतलब जो स्टेट है ये आपका सुंडा स्टेट है, ये आपका सुमात्रा और आपका जावा के बीच में आता है। ठीक है, तो इसको क्या रखना है, याद रखना है सुंडा स्टेट को। ठीक है, नाउ हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे लास्ट स्टेट जो है ये है आपका पहले तो हाँ, ये जोड़ता किसे है, सुंडा स्ट्रेट। तो सुंडा स्ट्रेट जावा सी को आपका इंडियन ओशन में जोड़ता है। ये नीचे जो है इंडियन ओशन है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये आपका इंडियन ओशन है, ये आपका इंडियन ओशन, ये रहा आपका सुंडा स्ट्रेट, ये रहा आपका जावा सी। चलो आगे बढ़ते हैं। लास्ट रह गया ये वाला लोम्बोक स्ट्रेट। ये ये जो है आपका स्पेसिफिकली जो है किसको जोड़ रहा है, ये अगर देखें तो बाली सी को इंडियन ओशन से जोड़ रहा है। अगर आप देखें ये बाली आइलैंड दिख रहा होगा, ये बाली आइलैंड है और ऊपर जो सी दिखेगा ये वाला, ये बाली सी है। तो बाली सी ऊपर है और नीचे ये आपका इंडियन ओशन है। ठीक है, तो ये आपका लोम्बोक स्ट्रेट किसको जोड़ रहा है भाई, बाली सी को इंडियन ओशन के साथ जोड़ रहा है। ये रहा आपका बाली के बगल में लोम्बोक स्ट्रेट। यहाँ पे ये जो एरिया है ये क्या है आपका, लोम्बोक ही है, इसको लोम्बोक ही बोला जाता है। ठीक है, तो ये था आपका कह सकते हैं मेजॉरिटी जो बड़े बड़े स्टेट थे जो एग्ज़ाम में आते हैं। ऐसे बहुत सारे स्टेट आपको ये इंडोनेशियन कह सकते हैं आइलैंड्स में मिलेंगे। आप देख सकते हैं कितने सारे आइलैंड्स हैं, बट हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो हमने क्या किया, कवर कर लिया है, जो कि मेजॉरिटी इस पैसिफिक ओशन से क्या करते हैं, लिंक करते हैं। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे स्टेट्स हैं जो कि पैसिफिक ओशन से टच करते हुए आपको दिखेंगे। एग्जाम में कभी न्यूज़ में आएगा तो हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, तो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो। आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।